उत्तर अटलांटिक का सबसे बड़ा समुद्री पक्षी ये है गैनेट्स। यहाँ इनकी 14 बस्तियां हैं और इनमें करीब 1,80,000 जोड़े रह रहे हैं। ये जोड़ा जिंदगी भर मिलन करता है। अपनी चोंच को आगे पीछे घिसने से इनके बीच का प्यार और रिश्ता मजबूत होता है। आसपास के समुद्र में मैकरेल और हेरिंग जैसी ठंडे पानी की मछलियों की भरमार है, लेकिन गैनेट पक्षी मछलियां पकड़ने के लिए सैकड़ों किलोमीटर का दायरा तय करते हैं। ये हवाओं के भरोसे उड़ते हैं। इनके विशाल पंख इन्हें हवाओं में तैराते रहते हैं और इनकी निगाहें नीचे शिकार पर रहती हैं।